અતિવૃષ્ટિગ્રસ્ત જિલ્લા તાલુકામાં વીજ પુરવઠો પૂર્વવત કરવાની કામગીરી શરૂ કરવામાં આવી છે જેમાં સંપર્ક વિહોણા ગામોમાં તંત્ર સાથે સંકલન કરી વીજ પુરવઠો અસરગ્રસ્ત જિલ્લાઓમાં ઉચ્ચ અધિકારીઓને મોકલ્યા છે અને જેટકો સાથે મળી ઝડપભેર કામગીરી કરાવી રહ્યા છે તેમજ નમી ગયેલા બોર્ડ પેટ્રોલિંગ કરી રિપેર કરવામાં આવી રહ્યા છે અને નેટવર્ક રિસ્ટોરેશન કોઈ જાનહાની ન થાય તેની પણ તાકીદ લેવાઈ રહી છે चार हजार पांच सौ मानसो नीति पगे है और हमारे सिटी में कोई फीडर बंद नहीं है हम लोग एक्चुअली अगर आप देखे तो रेस्टोरेशन हमेशा तीन स्टेजेस में होता है पहले हम सर्वे करते हैं फिर हम एक एक करके फीडर चालू करते हैं फिर सर्वे करके इंडिविजुअल ट्रांसफॉर्मर ऑन करते हैं उसके बाद सर्विस केबल आता है जो फोर्थ स्टेज होती है। अब थैंकफुली सिटी में हम लोग स्टेज पे पहुंच गए हैं हमारे फीडर्स एज सच कोई बंद नहीं है ट्रांसफार्मर जहां जहां फेल थे वहां वहां रिप्लेसमेंट के लिए हाइड्रा को हमने हाइड्रा व्हीकल्स हायर कर दिए ताकि जल्दी से हो जाए उसके अलावा जो इंडिविजुअल हैं उसके लिए हमारी टीम्स ऑलरेडी कहते हैं सिटी में तैनात है कॉन्ट्रैक्टर टीम्स भी आ गई हैं तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी से हम लोग इंडिविजुअल कंप्लेंस अटेंड कर सकेंगे आज शाम तक आप समझिए हमारे सारी इंडिविजुअल कंप्लेंस ओवर हो जाए ऐसा हम लोगों का आज प्लानिंग है राजकोट सिटी के लिए उसके साथ में हम लोग भी कॉरपोरेशन के साथ में भी टाई अप किया है कि जहाँ कहीं वाटर लॉगिंग के कारण या हमारे टीसी सेंटर्स के नीचे पानी भरा हुआ है जिस वजह से हम लोग टी सीज ऑन नहीं कर रहे हैं वो भी लोकल लेवल पर कॉरपोरेशन के साथ हम लोग टाई अप करके वहाँ से डी वाटरिंग करा के अपने टी सीज ऑन कर पाएंगे अदरवाइज वो सेफ नहीं होता है अगर हम टी को नीचे पानी भरा हो डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स तक और हम टी सीज़ ऑन करें